नमस्कार ओरिजिनल फास्ट पोस्ट में आपसे स्वागत है दोस्तों। अगर आपको फ़ोन में नया नया रिंगटोन्स लगाना पसंद है, मैं आप सभी को इस वीडियो में एक ऐसे रिंगटोन एप्लीकेशन के बारे में बताऊंगा। उस रिंगटोन एप्लीकेशन के अंदर आपको बहुत सारे नया और यूनिक और डिफरेंट रिंगटोन्स मिलेंगे। और यकीन मानिए, जब आप वो रिंगटोन को फ़ोन के रिंगटोन में सेट करोगे और आपके फ़ोन में कॉल्स आएंगी और आपके दोस्त आपके फ़ोन के रिंगटोन को सुनेंगे, वो ज़रूर से चौंक जाएंगे और आपसे ज़रूर ये पूछेंगे, भाई ये तूने रिंगटोन कहाँ से लाया, चल हमें बता। बहुत ही कमाल का वीडियो होने वाला है। अगर आपको जानना है वो कौन सा रिंगटोन एप्लीकेशन है, कहाँ से रिंगटोन एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है और कैसे रिंगटोन को फ़ोन के रिंगटोन में सेट करना है, इसके लिए ज़रूर वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखिए ताकि आपको सारी बातें समझ में आए। चलिए हम फटाफट से वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, ज़रूर से वीडियो को लाइक कर दीजिए। और जिन्होंने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, नीचे देखिए लाल रंग में सब्सक्राइब बटन है, सब्सक्राइब बटन को दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और साइड में देखिए एक छोटा सा घंटी आइकॉन है, घंटी आइकॉन को दबा के इसे ऑल पे सेट कर दीजिए। फिर वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में आइए और यहाँ पर एक छोटा सा प्यारा सा कमेंट कीजिए, न्यू रिंगटोन्स, ज़रूर से ये कमेंट कर देना। दोस्तों, फ़ोन में ज़बरदस्त रिंगटोन सेट करने के लिए एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना है और एप्लीकेशन लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन दिया, वहाँ से एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना। और ये सेम इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ पर स्टार्ट ऑप्शन पर क्लिक कीजिए, फिर यहाँ पर कॉलर ट्यून ऑप्शन पर क्लिक कीजिए और यहाँ पर ये ऐड क्लोज कीजिए। और यहाँ पर देखिए ट्रेंडिंग कैटेगरीज के अंदर आपको बहुत सारे पॉपुलर रिंगटोन्स मिलेंगे। उसके अलावा यहाँ पर ऊपर देखिए डिफरेंट कैटेगरीज हैं, बॉलीवुड, हॉलीवुड, इंस्ट्रूमेंट, और यहाँ पर डिफरेंट कैटेगरीज से आप डिफरेंट पॉपुलर रिंगटोन्स यहाँ पर चूज़ कर सकते हो। और यहाँ पर क्लिक करके आप ये रिंगटोन प्ले करके सुन सकते हो। पर यहाँ पर मैं किसी भी कैटेगरी से यहाँ पर आपको रिंगटोन प्ले करके नहीं सुना सकता, चैनल पे कॉपीराइट इशू हो जाएगा। पर देखिए कैसे ये रिंगटोन को फ़ोन के रिंगटोन में सेट करना है। सो यहाँ पर ये 3 डॉट पे क्लिक कीजिए और यहाँ पर देखिए सेट एज ए रिंगटोन, बस यहाँ पर सेट एज ए रिंगटोन के ऊपर क्लिक कीजिए और ये आपके फ़ोन के रिंगटोन में सेट हो जाएगा। उसके अलावा नोटिफिकेशन, अलार्म, उसके अलावा ये रिंगटोन आप डाउनलोड करके कहीं पर भी शेयर कर सकते हो। तो इस तरीके से बड़ी आसानी से बहुत सारे पॉपुलर रिंगटोन्स फ़ोन के रिंगटोन में सेट कर पाओगे। मैं आशा करता हूँ आपको ये छोटा सा वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा ज़रूर वीडियो को लाइक करना, शेयर करना। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद।